टुकड़ी चिड़िया की आत्मा जंगल के बाकी पक्षियों को बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रही थी और इस तरह जंगल की बाकी पक्षियाँ बीमार पड़ती जा रही थी। इसीलिए उन सब पक्षियों को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है, पर डॉक्टर को बीमारी का पता नहीं चलता, इसीलिए वो घर भेज देता है। इसी तरह जंगल की सारी पक्षियाँ परेशान हो जाती है और सोचती है कि क्या हुआ है आखिर। तभी अचानक से उस डायन प्रकट होती है और जोर जोर से हंसने लगती है। तभी एक सफ़ेद परी आकर उस डायन को अपने जादुई लाठी से ख़त्म कर देता है। इसी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को